बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जॉब सर्विस पाकिस्तान चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, कैंडिडेट टेस्टिंग सर्विस के थ्रू जिन लोगों ने पंजाब पुलिस के अंदर अप्लाई किया था पुलिस स्टेशन असिस्टेंट के लिए, उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है कि आप लोगों की रोल नंबर स्लिप अनाउंस कर दी गई है। पहले आप लोगों की टाइपिंग टेस्ट ली जा रही है। दोस्तों, इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर मैं आपको मुकम्मल डिटेल्स बताऊँगा कि आप लोगों ने किस तरीके से अपनी रोल नंबर स्लिप को डाउनलोड करना है, और जो लोग रोल नंबर स्लिप डाउनलोड करने के बाद रिटन टेस्ट अपना टाइपिंग टेस्ट देकर आएंगे और टाइपिंग टेस्ट पास करने के बाद फिर आप लोगों का होगा रिटन टेस्ट। अगर आपने दोस्तों रिटन टेस्ट की तैयारी करनी हो तो हमारे पास एक बेहतरीन MCQs बुक अवेलेबल है जो सीनियर स्टेशन असिस्टेंट और पुलिस स्टेशन असिस्टेंट के लिए बहुत फ़ायदेमंद बुक है, जिसका प्राइस है RS 999 रुपीज़। सिर्फ 1000 रुपये प्राइस है, जिसके अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको होम डिलीवरी दी जाएगी। सारे चार्जेस, गवर्नमेंट का GST सब कुछ इसके अंदर ऑलरेडी इंक्लूड है। जस्ट आपको 1000 रुपये के अंदर ये बुक मिल जाएगी। अगर आप लोगों ने ये बुक बाय करनी हो तो आप लोगों ने जस्ट अपना नाम, अपना एड्रेस, अपना मोबाइल नंबर और अपने सिटी का नाम आप लोग हम इस नंबर पर सेंड करते हैं 0300 2777707 पे। दोस्तों, अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप लोगों ने किस तरीके से अपनी रोल नंबर स्लिप को डाउनलोड करना है। रोल नंबर स्लिप आप किस तरह डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के लिए आप लोगों ने जस्ट क्या करना है, आप लोगों ने CTS के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है www.cts.org.pk। दोस्तों, इस पे आने के बाद आप लोगों ने यहाँ पे डायरेक्टली जिस तरह आप होम पे आएंगे, होम पे आने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप लोगों ने रोल नंबर स्लिप आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हैं जो लिखा हुआ है। उसके बाद आप लोग यहाँ से ऊपर भी डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं। आप लोगों ने जस्ट यहाँ पे रोल नंबर स्लिप के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप लोग रोल नंबर स्लिप के ऊपर क्लिक करेंगे, दोस्तों आपको एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बताता चलूँ कि दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों की टाइपिंग टेस्ट ली जा रही है। इंशाल्लाह दोस्तों मैं कोशिश करूँगा कि मैं जल्द अज जल्द एक वीडियो बना कर दूँ जिस तरह मैं आप लोगों को ये भी बताऊँ कि आप लोगों ने किस तरीके से टाइपिंग टेस्ट को पास करना है और कौन कौन से वेज़, कौन कौन से तरीक़ों से हो सकता है वो आपकी टाइपिंग टेस्ट लें। तो वो कुछ मेथड इंशाल्लाह दोस्तों मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। दोस्तों, स्लिप डाउनलोड करने के लिए आप लोगों ने जस्ट यहाँ पे पंजाब पुलिस टाइपिंग टेस्ट इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लोग इसके ऊपर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, प्लीज़ इंटर। यहाँ पे आप लोगों ने क्लिक कर पुलिस स्टेशन असिस्टेंट को सिलेक्ट करना है। नीचे आप लोगों ने अपना CNIC नंबर देना है। जैसे आप लोग अपना CNIC नंबर दे के सबमिट करेंगे, उसके बाद इस तरीके से आपकी रोल नंबर स्लिप जनरेट हो जाएगी, जिसको आप लोगों ने प्रिंट आउट करवा कर अपने टेस्ट सेंटर जो वेन्यू है, जो आपका टेस्ट डिज़ायर टेस्ट सेंटर है, वहाँ पे आप लोगों ने जाना है। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बताता चलूँ कि यहाँ पर आप लोगों की जो ली जा रही है वो डायरेक्टली पंजाब पुलिस स्टेशन असिस्टेंट के अंदर टाइपिंग टेस्ट ली जा रही है। और टाइपिंग टेस्ट के लिए दोस्तों जो चीज़ें रिक्वायरमेंट थी वो मैं इससे पहले वीडियो में आप लोगों से शेयर कर चुका हूँ, लेकिन अभी भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ कि आप लोगों ने टाइपिंग टेस्ट क्या रिक्वायरमेंट थी, वो भी दोस्तों हम इसके अंदर डिस्कस कर लेते हैं। पहले दोस्तों ये तरीका आप लोगों ने देख लिया कि आप लोगों ने किस तरीके से अपनी रोल नंबर स्लिप को डाउनलोड करना है। उसके बाद दोस्तों कुछ अहम चीज़ें जो आप लोगों ने यहाँ पे पढ़ लेनी है, जो जो चीज़ें आपने अपने साथ लेकर जानी है, वो तमाम तर चीज़ें यहाँ पे दोस्तों लिखी हुई है। दोस्तों, ये आ गई आपकी रोल नंबर स्लिप डाउनलोड करने का। अभी हम थोड़ी बात कर लेते हैं कि टाइपिंग टेस्ट किस तरह होगी या उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट थी। दोस्तों, अगर बात करें हम टाइपिंग टेस्ट के हवाले से तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इंग्लिश टाइपिंग 35 WPM, उर्दू टाइपिंग 25 WPM। जो लोग ये रिटन अपना टाइपिंग टेस्ट पास करेंगे तो उसके बाद दोस्तों आप लोगों का रिटन टेस्ट होगा। और रिटन टेस्ट के हवाले से दोस्तों मैं आप लोगों को पहले भी गाइडलाइन दे चुका हूँ। अभी से ही अपनी रिटन टेस्ट की तैयारी करते हैं। अगर आप लोग परेशान हो, आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि सर हमने किस बुक से तैयारी करनी है, दोस्तों हमारे पास एक बेहतरीन बुक अवेलेबल है जिसके अंदर ऑलरेडी इस्लामिक, पाकिस्तान स्टडी, जनरल नॉलेज, इंग्लिश, कंप्यूटर के टॉप क्लास और वो पास पेपर MCQs है जो हर पाकिस्तान की जितनी भी टेस्ट होते हैं उसके अंदर हमारे MCQs रिपीटेड होते हैं। दोस्तों, अगर आप लोग इस बुक को बाय करना चाहते हो, आपकी तैयारी इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है बेहतरीन हो जाएगी। अगर आपको कोई भी डाउट हो, आपको कोई भी क्वेश्चन हो, तो आप बुक परचेज़ करने से पहले डायरेक्टली हमसे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं, जिसके थ्रू हम ये बुक आपको एक डेमो के तौर पर एक पिक्चर देंगे। बुक के अंदर कैटलॉग होगा व्हाट्सएप का, बिजनेस व्हाट्सएप में जो होता है उसके अंदर कुछ पिक्चर्स हैं जिसके अंदर आप लोग MCQs चेक कर सकते हैं किस टाइप के MCQs है। दोस्तों, ये कंप्यूटर के लिए और पुलिस स्टेशन असिस्टेंट के लिए इससे बेहतरीन बुक आपको नहीं मिलेगी। इसकी दोस्तों बहुत ही चीप प्राइस रखी गई है। बड़ी रिसर्चेस से और बड़ी मेहनत से ये बुक बनाई गई थी, जिसके अंदर दोस्तों टोटली पास पेपर MCQs हैं, 3000 प्लस MCQs है दोस्तों। और इंशाल्लाह इस बुक को आप विदिन एक मंथ से 2 मंथ में ईजिली याद कर सकते हैं, 1 से 2 मंथ के अंदर। और इसके अंदर आपके तमाम के तमाम इस्लामिक स्टडी, पाकिस्तान स्टडी, कंप्यूटर नॉलेज के जिसके अंदर हमने एक एक्स्ट्रा MCQs दिए जिसके अंदर MS ऑफिस, MS वर्ड, MS पावर पॉइंट की अलग अलग कैटेगरीज बनाई गई हैं। अगर दोस्तों आप लोगों ने रिटन टेस्ट अपनी टाइपिंग टेस्ट पास कर लो तो उसके बाद मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप लोग लाजमी इस बुक को बाय करना, जिसके थ्रू आप लोगों ने अपनी रिटन टेस्ट की तैयारी करनी है। दोस्तों, इस बुक की जो प्राइस है 999 रुपीज़,
अगर आप लोगों ने इस बुक को बाय करना हो तो आप लोगों ने जस्ट अपना नाम, अपना एड्रेस, अपना मोबाइल नंबर और अपने सिटी का नाम आप लोगों ने हमें भेज देना है दोस्तों। और दूसरी और लास्ट बात ये कि अगर आप लोगों के पास कोई अच्छी इससे बेहतर बुक हो तो आप चाहे उससे भी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन अभी भी आपको कोई भी रहनुमाई चाहिए हो, कोई भी हेल्प चाहिए हो तो आप लोग कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हो। दोस्तों उम्मीद करूँगा ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसके अंदर मैंने आपको कंप्लीट मेथड बता दिया। कंप्लीट मेथड बता दें कि किस तरीके से आप लोगों ने अपनी रोल नंबर स्लिप को डाउनलोड करना है और उसके बाद आप लोगों ने किस तरीके से रिटन टेस्ट की तैयारी करनी है। दोस्तों इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि मैं सेकंड वीडियो बनाऊँ जिसके अंदर मैं आप लोगों को गाइडलाइन दूँ कि आप लोगों ने किस तरीके से टाइपिंग टेस्ट को पास करना है और वो कौन से तरीके हैं जिसके थ्रू CTS आप लोगों की टाइपिंग टेस्ट लेगा। उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। दुआ में याद। अल्लाह।